आज मम्मी ने बनाई है नई सेटिंग में आपको खा के दिखाऊंगी। आज मम्मी ने बनाई है बिरयानी, तंदूरी बिरयानी। मैं आपको खा के दिखाऊंगी। अच्छा बना है, मम्मी के हाथ का बहुत अच्छा बना है। आपको भी ये बनाना आता, लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर कमेंट कीजिए। आपको भी बनाने आएगा। अगर आपको बनाना आता है तो फिर भी कीजिए, आपको बहुत अच्छा बनाने आएगा। देख लीजिए ट्राई करके। आप भी मजेदार जबरदस्त तंदूरी बिरयानी बनी है। आपको बहुत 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 पसंद आएगा ये, पता है। आप मम्मी से भी बात कर लीजिए। चलिए, अगर ये रेसिपी पसंद आई तो कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कमेंट शेयर और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। अल्लाह हाफिज़, बाय।